नेचर के मैजिकल सीक्रेट्स को रिवील करते हैं। क्या हो अगर एक पत्ती उड़ना चाहे, गिरना नहीं? इमेजिन करो, सोचो, एक छोटी हरी पत्ती जमीन पर गिरते गिरते थक गई है और उसने ऊपर तैरने का फैसला किया है। वो गिलहरियों के पास से जूम करती है, बर्ड्स को वेव करती है और क्लाउड्स को भी सरप्राइज करती है। कौन जानता है, शायद अगली बार जब तुम एक पत्ती देखो तो वो तुम्हें वेव करे, इससे पहले कि वो एक एडवेंचर के लिए निकल जाए। ऐसी दुनिया में सब कुछ पॉसिबल है जहां पत्तियां ऊपर गिरती हैं।